नमस्कार। सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, बलगम इन सब को दूर करने के लिए मुलेठी का काढ़ा बहुत कारगर रहता है। मुलेठी का काढ़ा बनाने के लिए मुलेठी का पाउडर 1 चम्मच, 1 इंच अदरक, आधा चम्मच पीसी हुई दालचीनी और 10-12 काली मिर्च कुटी हुई, इनको 2 कप पानी में उबालें और 1 कप पानी रह जाए तब इसका शहद डाल के सेवन करें। दिन में 3 बार ले लिया जाए तो खांसी, बलगम, जुकाम में तुरंत आराम मिलने वाला रहता है। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।